हेलो फ्रेंड्स, ये हमारा डिस्वाशर है एलजी का। आज इसके बारे में हम बताएंगे प्रोसेस कैसे कैसे धोया जाता है और कैसे कैसे इसका उपयोग होता है। पहले हम इसका हम प्रोसेस बताएंगे। ये रिंसेंट के लेता है। इसमें एक लिक्विड आता है जो आपको परचेस करना पड़ेगा और फिर एक कंपनी में इसको साथ में देता भी है पैकेट। ये रिंसेंट के लेता है खंगालने का। इसमें हम टिकिया का प्रयोग करते हैं या टैबलेट का प्रयोग करते हैं या डिटर्जेंट प्रयोग करते हैं। जैसे कि अगर बर्तन ज़्यादा गंदा है तो उसके लिए इसमें हम धोने के लिए 25 ml डालते हैं और ज़्यादा अगर कम गंदा है तो फिर हम 15 ml डालते हैं। अगर उससे भी गंदा है बर्तन है तो हम 10 ml डाल के इसको बंद कर देंगे। खोलने के लिए इसको दबाना पड़ेगा। ये हमारा हो गया। उसके बाद हम इसको रिमूव करेंगे ट्रॉली को रिमूव करने के बाद ये हमारा सॉल्ट का है। सॉल्ट से पहले हम इसमें 1 लीटर पानी डालेंगे। 1 लीटर पानी डालने के बाद हम इसमें 1 kg सॉल्ट डालेंगे। नमक जो होता है जो हार्डनेस कम करता है और जैसे कि ये हिंदी में बोले तो इसका TDS कंट्रोल करता है। उसके बाद हमारा ये जो है इसमें सम है। इसमें जैसे कि हम बर्तन धुलने के बाद जो महीन में जो डस्ट हो जाता है इसमें जाके जम जाता है, इसको हम क्लीन करने के लिए 15 से 10 दिन में इसको हम क्लॉकवाइज खोलेंगे। इसको हम पूरी तरह से जाली हम साफ कर देंगे। ये हमारा जाली है। जिससे अगर हमारा जाली अगर ब्लॉक होता है तो यहाँ पर सेंसर लगा है। तो अगर सेंसर में अगर होगा तो यहाँ पर लाइट ब्लिंक होगी सामने डिस्प्ले पे। यहाँ पर ये लाइट ब्लिंक होगी यहाँ पर कि आपका फिल्टर ब्लॉक हो गया है। इसको हम लगाएंगे कैसे? इसको पहले हम इस तरह लगाने के बाद इस तरह हम बंद कर देंगे एंटी क्लॉकवाइज की तरफ से। ये लॉक हो गया हमारा। उसके बाद हम बर्तन रखेंगे। कैसे रखेंगे? इस तरह हम रखेंगे बर्तन हमारा। जैसे अगर हम इसमें हम ये चम्मच रहता है तो हम लगाते हैं इसमें इसीलिए और चेक करेंगे कहीं हमारा चम्मच तो बड़ा नहीं है। अगर बड़ा रहेगा तो ये जो चीज़ें पिंस है इसमें दिक्कत होगा, लड़ेगा, फिर वर्क नहीं करेगा सही से। स्प्रे है पानी का वो होता है। उसके बाद इसमें हम भारी बर्तन रखेंगे और ज़्यादा गंदा रहेगा तो भी हम रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद हम एक ट्रॉली में जो एलजी ने नया फ्यूचर लॉन्च किया है इसको हम इस तरह हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। क्या बड़े बर्तन अगर इसमें आ जाता है तो फिर जैसे अगर अंदर नहीं आता तो हम इसको यहाँ से प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद इसे हमारा डाउन हो जाएगा नीचे। फिर इस तरह हम करने के बाद इसे बंद कर देंगे। उसके बाद ये हमारा प्रोसेस है। हम इसका डेमो बताते हैं कैसे डेमो होता है। एलजी का है। इसको हम यहाँ से ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद हमारा ऑटो मोड है। ऑटो मोड में जितना बर्तन रखेंगे वो अपने हिसाब से धोएगा या ड्राई करेगा, सब करेगा अपने हिसाब से। उसके बाद इंटरस्यू पे आते हैं हम। इंटरस्यू में जैसे कि हमारा जो बर्तन ज़्यादा गंदा हो और ऑयल वाला बर्तन हो तो उसको क्लीन करने के लिए इंटरस्यू का उपयोग करेंगे। यहाँ पर 3 घंटा 13 मिनट लेगा। उसके बाद हम डेलिकेट है। इसमें हम डिजाइन वाले जो बर्तन होते हैं हमारा उसमें हम धोने के लिए डेलिकेट का प्रयोग करेंगे जो 2 घंटे 16 मिनट का रहेगा। उसके बाद हम रिप्रेस पे आते हैं। रिप्रेस में जैसे कि हम बर्तन हमारा रखा है 1 महीना 2 महीना या 15 दिन 20 दिन या फिर नया बर्तन आ रहा है उसको हम खंगालने के लिए या धोने के लिए हम रिप्रेस करेंगे। उसके बाद हम ईगो पे आएंगे। ईको पे हम आएंगे तो इसमें जो बिजली का इसमें ईको का मतलब सब लग जाता है जहाँ बिजली का बजट सेविंग हो और एनर्जी सेविंग हो। और इसमें खाली आपका एक बार हीटर ऑन होगा। हीटर ऑन होने के बाद जब बर्तन धोएगा गर्म पानी धीरे धीरे ठंडा पानी होता जाएगा। उसके बाद हम टर्बो पे आएंगे। टर्बो का मतलब होता है जल्दी के लिए रहता है लेकिन फिर भी 1 घंटा 40 मिनट रहता है, टाइमिंग रहता है। इसमें हमको धोएगा, खंगालेगा और या ड्राई करेगा भाप की तरह से। उसके बाद हम डाउनलोड साइकिल आएंगे जो हमारा थिंग ऐप रहेगा। उसको हम डाउनलोड करने के बाद हम वाईफाई के माध्यम से हम यूज़ करते हैं। इसका पूरा जो हमारा डिस्प्ले है जो पूरा हम उसको वो करने के बाद अपना चलाएंगे। ये हमारा थिम्बल है, रिंसेट के लिए है स्टार वाला, और ये हमारा सर्विस के लिए है। ये हमारा वाईफाई के लिए, ये हमारा साल्ट के लिए है जो साल्ट का प्रयोग करते हैं हार्डनेस के लिए या फिर TDS के लिए। खत्म हो तो यहाँ से थिम्बल का ब्लिंकिंग आएगी। उसके बाद हम यहाँ पर जितने भी टाइमिंग रहेगा यहाँ पर डिस्प्ले में टाइमिंग बताएगा। इसके बाद हम आ रहे हैं डुअल जोन में जैसे कि बर्तन हमारा ये डुअल जोन पे हम आएंगे। डुअल जोन में आने का मतलब जैसे बर्तन अगर ज़्यादा गंदा हो और ऊपर बर्तन कम गंदा हो उसको धोने के लिए नीचे रखेंगे और जो कम गंदा है उसको हम ऊपर रखेंगे। साफ करने के लिए डुअल जोन पे उपयोग करेंगे। नीचे हाई प्रेशर रहेगा और ऊपर लो प्रेशर रहेगा। उसके बाद हम हाफ लोड पे आ जाएंगे।
हाफ लोड पे आएंगे तो जैसे थिम्बल बनाए ऊपर के लिए बनाए और ये थिम्बल बनाए नीचे के लिए बनाए। जैसे अगर पानी जैसे बर्तन कम है और नीचे वाले में खाली अट रहा है, जैसे सब हो जा रहा है, तो हम एक का चूज करेंगे यहाँ पर, जैसे कि हाफ लोड उसको बोलते हैं। नीचे वाला ही धोएगा, ऊपर वाला नहीं धोएगा। उसके बाद एनर्जी सेवा करेंगे। इसमें हम बिजली का, पानी का, ए टू जेड जितना भी प्रोसेस होता है उसमें हम लाइट का वो सेविंग करेंगे इसमें। स्टीम रहेगा। जैसे हम बर्तन अगर धो रहे हैं, बर्तन धोने के बाद जब जैसे कि बर्तन भीगा रहता है तो इसमें भाप का काम करता है। ये उपयोग यहाँ होता है, देख सकते हैं। तो ये स्टीम लिखा हुआ है, यहाँ से ये भाप फेंकेगा हीटर की मदद से। उसके बाद हाई टेम्परेचर है। हाई टेम्परेचर पे हमारा पानी गर्म करेगा और बर्तन अच्छे से धोएगा। उसके बाद एक्स्ट्रा ड्राई आएंगे हम। एक्स्ट्रा ड्राई पे हम खाली बर्तन सुखाने का काम करता है। ये डिले स्टार्ट है, इसमें हम टाइमिंग सेट करते हैं। जैसे अगर हम ऑफिस में हैं और चाहते हैं तो हमारा बर्तन धुल के रखा रहे, तो उसके लिए हम वाईफाई से भी कंट्रोल कर सकते हैं इसका पूरा डिस्प्ले। और इससे हम स्टार्ट करेंगे, इसे हम कैंसिल करेंगे, इसे हम रोकेंगे, इसे हम चालू करेंगे। ये हमारा कंट्रोल लॉक है, जिसे हम चाइल्ड लॉक बोलते हैं। जैसे बच्चे जो होते हैं, शरारती होते हैं, बार बार टच करते रहते हैं, उसको हटाने के लिए, लगाने के लिए हम दोनों को यहाँ से प्रेस करते हैं। यहाँ पर सीएल आ जाएगा। ये सीएल आ गया। ये हमारा कोई बटन काम नहीं करेगा इसमें, खाली ये ऑन ऑफ वाली बटन काम करेगा। ऑन ऑफ वाली, जैसे अगर हम जैसे हम बर्तन डाल दिए, जैसे बच्चे जो होते हैं, शरारती होते हैं, इसको बार बार टच करते हैं, उसको रोकने के लिए सीएल का उपयोग करते हैं, कंट्रोल लॉक को। तो यहाँ खाली ये बटन ऑन ऑफ होगा, बाकी कोई बटन काम नहीं करेगा। इसको हटाने के लिए हम फिर से इसको 3 सेकंड के लिए से दबाएंगे, हट गया। उसके बाद हम मशीन क्लीन करने के लिए हम यहाँ से 3 सेकंड के लिए इसको प्रेस करेंगे। इसमें एक पाउडर आता है विनेगर, वाइट विनेगर, जो हम यहाँ पर डालेंगे। यहाँ पर एक कोई कटोरी लेके इसमें रख देंगे वाइट विनेगर। तो इसमें हम बर्तन नहीं डालेंगे, बर्तन डालेंगे तो सही नहीं होगा वो क्लीन करने के लिए। उसके बाद हम यहाँ से 3 सेकंड के लिए प्रेस करेंगे तो हमारा एक्स्ट्रा रिंस आ जाएगा। ये 18 मिनट का रहता है, खाली खंगालने का काम करता है। ये 18 मिनट का है। उसके बाद ये खाली खंगालने का काम करता है। एक्सप्रेस पे हमारा जैसे कि हम शादी उदी पड़ी है, उसमें अगर इसे उपयोग करने के लिए, तो हम यहाँ से जल्दी धुलने के लिए यहाँ से देख सकते हैं हमारा 38 मिनट हो गया है। एक्सप्रेस है, इसमें हम जैसे शादी उदी फंक्शन रहता है तो उसमें हम इसको धोने के उपयोग कर सकते हैं एक्सप्रेस पे। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें दोस्तों में, ताकि हमारा लाइक और व्यूज ज़्यादा से ज़्यादा मिले और लोगों को इन्फॉर्मेशन भी पहुँचे। थैंक यू सो मच।